हेलो चिल्ड्रन, मैं भय प्रताप और आप देख रहे हैं एपी ड्राइंग। तो प्यारे बच्चों, आज हम आपको 1 2 3 4 5 6 नंबर से बहुत ही आसान तरीके से पैरेट का चित्र बनाना सिखाएंगे, यानी तोता का चित्र। आपने बिल्कुल सही सुना प्यारे बच्चों, 1 से 6 नंबर। अब आपको 1 से 6 नंबर कैसे कैसे लिखना है तो आप वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखते रहिएगा प्यारे बच्चों। तो आपको जो है बहुत ही आसान तरीके से 1 से और 6 नंबर तक जो है पैरेट का चित्र बनाना आ जाएगा। देखिए आपको करना क्या है, पहले एक छोटा सा यहाँ पे 1 लिख दीजिएगा। 1 लिखने के बाद जस्ट इसी के नीचे आपको 2 लिखना है। देखिएगा ये हो गया हमारा 2। और आपसे मेरा एक बहुत ही छोटा सा क्वेश्चन भी है प्यारे बच्चों, अगर आपको जो है पैरेट की स्पेलिंग आती है तो आप हमें जो है पैरेट की स्पेलिंग कमेंट करके जरूर बताइएगा। फिर इसके बाद आपको करना क्या है, देखिएगा 3 कहाँ लिखना है। 3 जो है इस 1 के ऊपर आपको लिखना होगा, ये हो गया हमारा 3। 3 लिखने के बाद यहाँ पे नीचे की तरफ आप जो है यहाँ पे ऐसे एक बड़ा सा 4 लिख दीजिएगा और वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा, इसकी बिल्कुल भी मत करिएगा। 1 हो गया, 2 हो गया, 3 हो गया, 4 हो गया। अब देखिएगा प्यारे बच्चों 5 आपको कहाँ लिखना है और कैसे लिखना है, इसको बहुत ही ध्यान से देखिएगा। यहाँ पे हो जाएगा हमारा 5, ये हो गया, यहाँ से ऐसे ले जाइए। फिर इसके बाद इसको जो है हमें ऐसे हल्का सा 4 से टच कराना होगा, यहाँ पे हमारा 5 हो गया। अब हम इसकी हेल्प से बहुत ही आसान तरीके से पैरेट का चित्र बनाना सिखाएंगे, यानी तोता का चित्र प्यारे बच्चों। अगर आप चाहते हैं मैं कोई और ड्राइंग बनाऊं, यानी कि आपके स्कूल में कोई होमवर्क मिला हो या आपके स्कूल में कोई प्रोजेक्ट मिला हो, तो आप हमें कमेंट करिएगा। हम आपके लिए वो ड्राइंग बहुत ही आसान तरीके से स्टेप बाय स्टेप आपको बनाना सिखा देंगे प्यारे बच्चों। यहाँ तक हो जाने के बाद अब देखिएगा ये 5 को जो यहाँ पे आगे वाला हिस्सा, इसको और आगे की तरफ बढ़ाइएगा। फिर यहाँ से ऐसे हम ऊपर की तरफ ले जाएंगे। ऊपर की तरफ करने के बाद यहाँ पे ऐसे छोटी सी लाइन ड्रॉ कर दीजिएगा। फिर इसके बाद यहाँ पे आपको ऐसे नीचे की तरफ करते हुए इसको भी ऐसे मिला देना होगा प्यारे बच्चों। मिलाने के बाद अब देखिएगा यहाँ पे इस 2 को जो है हमें ऐसे नीचे की तरफ ले जाना होगा, यहाँ पे ऐसे अंदर की तरफ मिला दीजिएगा। अंदर की तरफ मिलाने के बाद यहाँ पे ऐसे छोटी सी लाइन ड्रॉ करिए। फिर इसके बाद यहाँ पे अंदर करिए और यहाँ पे भी कर दीजिएगा। इस 1 को नीचे की तरफ यहाँ पे 2 पे मिला दीजिए। 2 पे मिलाने के बाद इसको भी ऐसे नीचे की तरफ करते हुए यहाँ पे मिला दीजिएगा। फिर इसके बाद प्यारे बच्चों ऊपर की तरफ यहाँ पे आप ऐसे एक बहुत ही आराम से एक हाफ सर्किल ड्रॉ कर दीजिएगा। हाफ सर्किल ड्रॉ करने के बाद एक सर्किल यहाँ ड्रॉ करिए और सर्किल की हेल्प से हम पैरेट का आई बना देंगे। आई बनाने के बाद यहाँ पे ऐसे आगे की तरफ बढ़ाइए, यहाँ पे हमारा ये ब्रांच हो जाएगा। फिर इसके बाद प्यारे बच्चों इसको 4 की हेल्प से हम बना देंगे यहाँ पे ये बर्ड का पंख। यहाँ पे ऐसे आगे की तरफ बढ़ाइए, यहाँ पे भी कर दीजिएगा छोटी छोटी। यहाँ पे आप ऐसे लाइनें ड्रॉ कर दीजिए। तो ये हमारा बर्ड का चित्र यानी कि पैरेट का चित्र बन के तैयार हो गया। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। तो चलिए अब हम जो है पैरेट को कलर करना भी सीख लेते हैं।